खावा जो जी नहीं सकता मन नहीं सकता की। ये है सैमसंग गैलेक्सी S23 और इस वीडियो में हम इसका फुल साउंड टेस्ट करने वाले हैं। बीट, वोकल, साउंड रिकॉर्डिंग, हिंदी म्यूजिक, लाउडनेस, इसके फुल ऑडियो टेस्ट हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। एंड मोस्ट इंपोर्टेंट जो बहुत लोग जानना चाहते हैं इसके अंदर डुअल स्पीकर, स्टूडियो स्पीकर दिया है कि नहीं, तो जी हाँ, इसके अंदर दिया है एक स्पीकर नीचे की तरफ एंड टॉप सेक्शन पे ये और एक स्पीकर सेकेंडरी स्पीकर दिया है। अब फर्स्ट इसका लाउडनेस टेस्ट कर लेते हैं। 10, 50 एंड 100% वॉल्यूम पे देखते हैं लाउडनेस कैसा रहता है। तो फर्स्ट 10% पे प्ले करते हैं। बहुत ही ज़्यादा लो साउंड, अभी 50%। एंड अभी 100%। लाउडनेस बहुत ही अच्छा खासा है, 80 डेसिबल के ऊपर लाउडनेस चला गया एंड डुअल स्पीकर की वजह से बहुत ही ज्यादा एक मैसिव पावरफुल साउंड एक्सपीरियंस सुनने को मिल रहा है। फुल 100% वॉल्यूम पे साउंड का लाउडनेस स्लाइटली हाई हो जाता है, सुनने में स्लाइटली प्रॉब्लम आता है, बट 50 या 70, 80% वॉल्यूम पे आपको बेस्ट साउंड आउटपुट मिलेगा। अभी एक वीडियो प्ले करके मैं आपको दिखाता हूँ। नॉर्मल यूट्यूब पे कोई वीडियो अगर आप देखते हो कैसा एक्सपीरियंस रहता है। और ये ओपन हो गया है Amazon बॉक्स। दिस इज सैमसंग गैलेक्सी S23 बॉक्स। ये बॉक्स का साइज आप देख सकते हैं, मैं माप के दिखा रहा हूँ कितना ज्यादा पतला सा बॉक्स किया है। फर्स्ट सील को ओपन करते हैं और ये सेकेंड सील और 3, 2, 1। ज्यादा कुछ नहीं है। फर्स्ट ये किट बॉक्स और इसके अंदर ये टाइप सी टू टाइप सी केबल, ये दो डॉक्यूमेंटेशन, साथ में सिम इंजेक्शन टूल अटैच किया हुआ है। अब आ जाते हैं मेन आइटम फोन की तरफ। ऊपर से कुछ ऐसा लुक मिलता है, कागज को हटाते हैं। ये है मोस्ट पॉपुलर द सैमसंग गैलेक्सी S23। वोकल क्वालिटी इतना ज्यादा क्लियर है कि लग रहा है एक प्रीमियम हेडफोन लाके हम साउंड को सुन रहे हैं। ट्रिवल स्लाइटली हाई है बट बेस को उसके साथ अच्छी तरीके से मेंटेन किया, जिसकी वजह से डायरेक्टली वो कान में के हिट नहीं कर रहा है। वोकल के अंदर जो भी ऑप्टिमाइजेशन किया है, मूवी या यूट्यूब वीडियो अगर आप देखते हो, बहुत ही मैसिव एक्सपीरियंस मिल जाएगा। म्यूजिक की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, बट कोई भी शब्द का जो क्लियरिफिकेशन है, जस्ट आउटस्टैंडिंग एक्सपीरियंस। अब ये है इसके इंटरनल रिकॉर्डर, एक साउंड रिकॉर्ड करके मैं आपको सुनाता हूँ। स्टैंडर्ड इंटरव्यू स्पीच टू टेक्स्ट और ये पे 3 डॉट के अंदर क्लिक करके साउंड के अंदर अगर आप जाते साउंड इन स्टूडियो। अभी एक साउंड रिकॉर्ड कर लेते हैं। ये जो साउंड आप सुन सकते हैं, ये सैमसंग गैलेक्सी S23 के इंटरनल माइक से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो समझ सकते हैं कैसा साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड करता है। एंड किसी और फोन के साथ अगर आप इसका कंपैरिजन देखना चाहते हैं, नीचे एक बार कमेंट करके जरूर बताना। एंड इस वीडियो में टोटल लाइक है 500 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को कंप्लीट कर दो। अभी इसको सुन लेते हैं, वॉल्यूम 100%। ये जो साउंड आप सुन सकते हैं, ये सैमसंग गैलेक्सी S23 के इंटरनल माइक से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो समझ सकते हैं कैसा साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड करता है। एंड किसी और फोन के साथ अगर आप इसका कंपैरिजन देखना चाहते हैं, नीचे एक बार कमेंट करके जरूर बताना। एंड इस वीडियो में टोटल लाइक है 500 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को कंप्लीट कर दो। नॉइज स्लाइटली ये रिकॉर्ड करता है, उतना भी ज्यादा रिड्यूस नहीं करता, बट उसके साथ क्वालिटी भी बहुत ही मैक्सिमम लेवल मेंटेन करता है। वोकल क्वालिटी इतना ज्यादा प्रीमियम है कि कोई भी अच्छा सा प्रोफेशनल लेवल काम इससे अगर आप करना चाहते हैं, आराम से कर सकते हैं। तो कोई भी म्यूजिक रिकॉर्डिंग या कोई वीडियो व्लॉगिंग के टाइम पे इसके माइक अगर आप यूज करना चाहते हैं, ऑब्वियसली एनवायरनमेंट के हिसाब से बहुत ही प्रोफेशनल साउंड ये रिकॉर्ड करता है। एंड दोस्तों, इससे अगर आप व्लॉगिंग बड़ा करना चाहते हैं, तो इसका फुल कैमरा टेस्ट हमने किया, उसके अंदर माइक भी इसी फोन का हमने यूज किया है। तो हमारे मेन चैनल SB डिजिटल पे जाके इसके फुल कैमरा टेस्ट देख सकते हैं, जहाँ पे व्लॉगिंग वगैरह इससे अगर आप करना चाहते हैं, आप देख सकते हैं कैसा क्वालिटी ये निकलता है। अभी कुछ हिंदी गाने सुन लेते हैं। खावा जो जी नहीं सकता मन नहीं सकता की करा तेरी राह छटके चल नहीं सकता रुक नहीं सकता।